हेलो गाइस, वेलकम टू इंग्लिश कैरियर पॉइंट। आज की क्लास होने वाली है वोवल यू साउंड पर। मतलब आज हम यू साउंड की बारे में सीखेंगे। हमने इससे पहली क्लास में ए ई आई ओ के बारे में जाना है, मतलब उनकी साउंड को हमने अच्छे से समझ लिया है। और इस क्लास में आज हम यू साउंड के बारे में जानेंगे। जिसने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो गाइज आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक ले लीजिए, वहां से आपको ये वीडियो मिल जाएंगी। तो गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए गाइज, यू के उच्चारण के नियम। किन किन की साउंड निकलती है? यू, ए, योर, अर, बड़ा ऊ और छोटा ऊ। तो किस तरह से निकलती है? तो रूल्स को ध्यान से समझना, नोटबुक लेकर बैठिए आप। तो देखिए रूल फर्स्ट देखिए, जब कोई वर्ड यू से शुरू हो तो यू के बाद एक कॉन्सोनेंट छोड़कर कोई वोवल्स, कॉन्सोनेंट मीन्स होता है गाइस व्यंजन और वोवल्स मीन्स है स्वर, आ रहा है तो यू को यू से पढ़ते हैं। किस तरह से? देखिए, अब देखिए गाइस, हमारा वर्ड यू से शुरू हो रहा है, फिर उसके बाद एक कॉन्सोनेंट है एन, फिर उसके बाद हमारा वोवल्स आ रहा है, तो इसकी साउंड निकलेगी यू। तो यू एन आई टी, यूनिट। यू एन आई वी ई आर एस आई टी वाई, यूनिवर्सिटी। यू एन आई ओ एन, यूनियन। UNIFORM, यूनिफॉर्म। UNITED, यूनाइटेड। URINAL, यूरिनल। इतना समझ में आया गाइस कि जब कोई वर्ड यू से शुरू हो तो यू के बाद एक कॉन्सोनेंट छोड़कर कोई वोवल्स आ रहा है तो उसकी साउंड यू निकलेगी। नेक्स्ट रूल देखिए, जब किसी वर्ड के शुरू में यू के बाद दो कॉन्सोनेंट्स आए तो यू को ए पढ़ते हैं। किस तरह से? देखिए, ULTIMATE। अब यू के बाद दो कॉन्सोनेंट आ रहे हैं ना, तो किस तरह से इसकी साउंड निकलेगी? अल्टीमेट। यू पी, इसकी साउंड निकलेगी अप। अब आप यहाँ कंफ्यूज मत हो जाना कि यहाँ पे तो कॉन्सोनेंट दे ही नहीं रखा, यहाँ पे तो एक ही दे रखा है। तो गाइज, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। ये तो जैसे जैसे आप उच्चारण करेंगे, वर्ड को समझेंगे, उसी तरह से आपको ये चीजें समझ में आने लगेंगी। बस आपको डेली प्रैक्टिस करनी है। UNCLE, अंकल। UNDER, अंडर। UMBRELLA, अम्ब्रेला। URGENT, अर्जेंट। ध्यान रखना, URGENT अर्जेंट है। इसमें मोस्टली सभी गलती कर जाते हैं, इसको अर्जेंट की जगह उर्जेंट बोल देते हैं, तो ये गलत है। इसका उच्चारण सही जो होगा वो अर्जेंट है। नेक्स्ट देखिए, अगर वर्ड में अंतिम तीन अक्षर URE हो तो योर या अर की साउंड होती है और जो ई है वो साइलेंट होता है। किस तरह से? समझिए। देखिए, SURE, श्योर, साउंड आ रही है ना योर की, श्योर। CURE, क्योर। INSECURE, इनसिक्योर। INSURE, इंश्योर। ASSURE, एश्योर, साउंड आ रही है ना। और वर्ड में URE आ रहा है ना, तीन अक्षर आ रहे हैं तो इनकी साउंड योर आ रही है।
अब देखिए वर्ड में यू आर ई दे रखा है ना, लास्ट के 3 अक्षर यू आर ई है ना, तो इनकी साउंड योर या आर आएगी। मगर जब आपने यहाँ पे वर्ड को पढ़ा एस यू आर ई श्योर है ना, तो यहाँ साउंड योर की आई है। अब अर की साउंड कैसे आएगी, देखिए एन ए टी यू आर ई नेचर, तो नेचर अर की आवाज आ रही है ना। अब देखिए एफ यू टी यू आर ई फ्यूचर फ्यूचर, एल ई सी टी यू आर ई लेक्चर, एफ आई जी यू आर ई फिगर, सी यू एल टी यू आर ई कल्चर। आ रही है ना अर की साउंड। थोड़ा सा बस आपको यही समझना है योर और अर की आवाज से, तो जब हम वर्ड को बोलेंगे वही आपको पता चल जाएगा। जैसे श्योर नेचर है ना, तो योर और अर की साउंड आई, तो इसी तरह से आप बोलेंगे तो आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट, जब किसी वर्ड के बीच में यू हो और यू के दोनों और कॉन्सोनेंट्स हो, तो यू का उच्चारण गाइस ए होता है। किस तरह से, देखिए बी यू एस। अब देखिए बी कॉन्सोनेंट है और एस कॉन्सोनेंट है और बीच में यू है, तो साउंड क्या आएगी आपकी ए, बस। सी यू पी कप, टी यू बी टब, एच यू टी हर्ट, एस यू एन सन, एम यू डी मड, एफ यू एन फन। आ रही है ना ए साउंड। तो बस जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, जितने वर्ड आपके सामने आएंगे ना गाइस, आपको समझ में आ जाएंगे। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि साउंड क्या निकल रही है। जितनी आप रीडिंग करते रहेंगे, आप डेली रीडिंग करिए, आपको अपने आप समझ में आ जाएंगे। जितने वर्ड हैं उनको बोलते जाइए, खुद समझ में आने लगेगी साउंड। हाँ भाई इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है। गारंटी लेती हूं वर्ड भूलोगे नहीं, बस आपको डेली प्रैक्टिस करनी है। जब आप प्रैक्टिस कर जाएंगे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि हाँ अब ये चीज हमें समझ में आ गई है। आप वोवल्स की ये लास्ट पोर्शन है यू वाला, जो वोवल्स की साउंड है ए ई आई ओ यू, इनको ध्यान से समझना। ये लास्ट है यू, इससे पहले वाली जो है आपकी ए ई आई ओ साउंड, उनको अच्छे से समझ लीजिए। आप वो वीडियो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उनका लिंक आप ले लीजिए, उन वीडियो को जरूर वॉच कीजिए, आपको चीजें समझ में आ जाएंगी। अभी साउंड यहाँ तक खत्म नहीं होती है, अभी सिर्फ हमने वोवल्स सीखे हैं, अभी कॉन्सोनेंट्स हैं, साइलेंट वर्ड है, ये सब हमें सीखने हैं। तो बस मैंने आपको ये चीज बता रखी है कि डे 1, डे 2, डे 3, डे 4, डे 5 रजिस्टर में आप अपनी नोटबुक में इनको नोट कर लीजिए, तो आप परेशान नहीं होंगे। आप बिल्कुल तरीके से चलिए, आपकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए, कभी वर्ड आप भूलोगे नहीं। क्योंकि जब हम आगे की चीजें करेंगे तो ये सारी चीजें हमें वहां पर काम आने वाली हैं, क्योंकि हम इंग्लिश को सीख रहे हैं। ठीक है ना गाइज। अब देखिए जब किसी वर्ड में यू के बाद आर आए तो यू को ए पढ़ते हैं। ध्यान देना कि जब किसी वर्ड में यू के बाद आर आए तो यू को ए पढ़ते हैं। किस तरह से, देखिए बी यू आर पी बर्प, सी यू आर डी कर्ड। अब देखिए यू के बाद आर आ रहा है, यहाँ पे यू के बाद आर आ रहा है, तो साउंड किसकी निकल रही है, ए की। बी यू आर पी बर्प, सी यू आर डी कर्ड, एच यू आर टी हर्ट, टी यू आर एन टर्न, बी यू आर एन बर्न, एफ यू आर फर, एन यू आर एस ई नर्स। आ रही है ना साउंड है की। तो इसी तरह से आपको वर्ड को समझना है। अब देखिए कुछ वर्ड में यू को छोटा ऊ पढ़ते हैं, है ना, उसकी जो साउंड होती है वो छोटे ऊ की आएगी। किस तरह से,
P-U-T, put. P-U-double-L, pull. B-U-double-L, bull. F-U-double-L, full. P-U-S-H, puss. B-U-S-H, bus. H-U-R-R-A-H, हुर्रा। तो साउंड किसकी आई है? ऊ की। पूट, पूल, तो ऊ की साउंड आ रही है ना। तो बस आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए, जब किसी वर्ड के अंत में यू ई हो और उससे पहले एल, आर या एस हो तो यू ई का उच्चारण बड़ा ऊ होता है। बस ध्यान रखना, मतलब वर्ड के अंत में यू ई हो और उससे पहले, मतलब यू ई से पहले अगर एल, आर या एस हो तो यू ई का जो उच्चारण होगा, उसकी जो साउंड होगी वो बड़ा ऊ होगी। किस तरह से? अब देखिए, BLUE, ब्लू। अब देखिए यू ई है ना, अंत में यू ई है, तो अब देखिए उससे पहले एल, आर, एस होना चाहिए, तो यहाँ पे एल है, तो इसकी साउंड आ रही है ब्लू, बड़े ऊ की। अब देखिए TURE, अब आप कहेंगे यहाँ ई तो दे रखा है और यू नहीं दे रखा, RE दे रखा है। तो गाइस कंफ्यूज मत होना, ये जैसे जैसे हम प्रैक्टिस करते रहेंगे चीजें हमें अपने आप समझ में आने लगेंगी, ठीक है ना। तो ट्रू, अब देखिए बस साउंड देखिए आप, GLUE, ग्लू। CLUE, क्लू, तो बड़े ऊ की साउंड आई है। बस यही चीज आपको समझनी है कि कब हमारे पास ए की साउंड आएगी, ओ की साउंड आएगी, छोटे ऊ की साउंड आएगी, बड़े ऊ की साउंड आएगी। तो इस तरह से जब आप सीखेंगे तो आपको खुद समझ में आने लगेगा। अब आपको बताना है कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, आपको साउंड समझ में आ रही है या नहीं आ रही है। आप कमेंट्स करके जरूर बताएं, उसका रिप्लाई हम जरूर देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर देना, और चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ऑल पर बटन जरूर दबाइए, तभी आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। जिसने वॉवल्स की पहली वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज उनको जरूर देखिए, बहुत हेल्प मिलेगी, तभी आपको बिल्कुल सीक्वेंस में चीजें समझ में आएंगी। तो गाइस फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।